खुशियों के साथ शुरू हुआ हमारा वो रिश्ता, जिसमें भरोसे, प्यार और वक्त के अलावा जैसे किसी और की कोई जगह ही ना थी। एक दिन न जाने कैसे कांच की तरह यूँ बिखर कर रह गया, जिनके टुकड़ों को समेट पाना भी मुश्किल सा हो गया। कुछ टुकड़े हाथों को घायल कर गए और कुछ दिल में ही दफन रह गए। जितना इसे समेटने की हम कोशिश करते गए, ये रिश्ता और उलझता चला गया। अब इस रिश्ते में झूठ और फरेब के अलावा जैसे कुछ बचा ही ना था। वक्त जैसे दोनों हाथों से रेत की तरह फिसल रहा था और दिल भी जैसे बेजान सा, बिना धड़कनों के बस धड़क रहा था। जिस आंखों पर सुबह की किरणों से चमक हुआ करती थी, अब वही आंसुओं से भरी रहती थी। जहाँ सुबह से रात तक बात हुआ करती थी, अब वही सुबह से रात का फासला भी बढ़ता चला गया। तुम्हारे पास देने के लिए वक्त ही कहाँ था। दिन हफ्तों में और हफ्ते महीनों में बदलते चले गए। हमारी बातें भी कुछ इस तरह से ख़त्म हो गई, कैसे हो पर शुरू और ठीक हो पर ख़त्म हो गई। मुश्किल था खुद को समझा पाना, नामुमकिन सा लगता था पुरानी यादों को इस दिल से मिटा पाना। हजार सवालों का तूफान दिल और दिमाग में जैसे बवंडर सा मचा रहा था। इस तूफान में मेरा सब कुछ खो रहा था। इसका दर्द मुझे अंदर तक सता रहा था। पर कहाँ कोई तूफान जिंदगी भर चलता है। समय के साथ एक दिन वो भी थमता है। हाँ, बर्बादी के निशान ज़रूर बरसों तक दिखाई देते हैं, पर कोशिशों के बाद एक दिन वहाँ भी आशियाने बसते हैं। मेरे अंदर का तूफान भी वक्त के साथ जैसे धीरे धीरे थमने सा लगा था। तुमको पाते पाते जैसे मैंने खुद को ही खो दिया था। बड़ी मुश्किल से खुद को संभाला है, तुम्हारी यादों को इस दिल से निकाला है। अब जो चले ही गए हो तो लौट कर तुम फिर मत आना। अब मैं संभल चुकी हूँ, आकर मुझे फिर मत रुलाना। वक्त बहुत लगा टूट कर जुड़ने में, गिर कर संभलने में, पर आखिर में मैंने इस भीड़ में खुद को पा ही लिया। उदास से दिखने वाले इस चेहरे ने फिर से मुस्कुराना सीख लिया। अब बेवजह भी हंसना आ गया है, क्योंकि यहाँ वजहें अक्सर ख़त्म हो जाया करती हैं।